तो हर इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन इतना ज्यादा भी नहीं कि ऐसी हालत होते हुए भी सोशल मीडिया पर बदमाशी वाली बातें करो। मैं कमजोर बस पढ़ाई में हूँ, लड़ाई में नहीं। भैया पढ़ाई में तो हमें भी नहीं पता कि ये लौंडा कैसा है, लेकिन अगर लड़ाई में किसी ने इसकी पीठ पर एक घूंसा जमा के रख दिया तो इसका दिल फेफड़ा सब बाहर आने की संभावना है। ये जो आजकल के बच्चे विरोध कर रहे हैं हमारा, शायद भूल गए हो बाप कौन है तुम्हारा। अच्छा ओए सुनियो, तू वही है जो इस चमन चिलगोजे का विरोध करता है? हाँ। तुझे अपने बाप का नाम पता है या भूल गया? हाँ पता है, आसराम नाम है मेरे बाप का। ले, इसे तो इसके बाप का नाम पता है। 15 तारीख को तू पहचानेगा कि डर क्या होता है। अच्छा। 20 तारीख को पब्लिक को पता चलेगा कि तेरा टक्कर लेने वाला कोई मर्द आया है। ठीक है। 25 तारीख को लोगों के मन से तेरा खौफ खत्म हो जाएगा। ठीक है। और 1 तारीख को तू फिनिश। ये समझ गया। तू है कौन? मास। ये कौन सा नया मांस आया भाई मार्केट में, जिसके खुद के शरीर पर ही मांस नहीं है?